दोस्तों, घर पर पनीर टिक्का बनाना है बहुत आसान। इसके लिए लीजिए 1 कटोरी पानी नितरा हुआ दही, उसमें डालिए 2 से 3 चम्मच सिका हुआ बेसन, कश्मीरी लाल मिर्च, काला नमक, सादा नमक, नींबू के कुछ बूंद, चाट मसाला, काली मिर्च पाउडर, सादा नमक, जिंजर गार्लिक पेस्ट। इन सभी को दही में अच्छे से मिलाइए। उसमें डालिए पनीर, कैप्सिकम, ओनियन और टमाटो के कुछ क्यूबिकल फॉर्म्स। सभी को आधा घंटा दही में भीगने दीजिए। उसके बाद टूथपिक में या फिर माइक्रोवेव की सीख में इन सभी को बारी बारी से लगाइए। माइक्रोवेव में या फिर तवे पर या फिर डायरेक्ट बेक कीजिए। पनीर टिक्का बनकर तैयार है।